इम्पोर्टेंट टर्म है जो ये बोलते हैं, उसको बोलते हैं पिकेट लाइन। 2 दिन हो गए हैं तूफान को। तो भाइयों बहनों, आपको दिखाना चाहता हूँ मैं, सामने ये देखो क्या है। रोड्स का हालत देख लो। भाइयों बहनों, मैं पूछना चाहता हूँ, क्या ये मौसम में स्नो पड़नी चाहिए क्या? बताइए मुझे, बताइए भाइयों बहनों। और आज फिर से स्नो। अप्रैल में क्या स्नो पड़ती है भाइयों? बताइए मुझे। वेलकम टू अनदर वीडियो जी। अप्रैल के स्नो स्टॉर्म में आपका स्वागत है। जस्ट तो सामने वाला कोई रेक कर रहा था जहाँ पे ग्रास ग्रीन होनी थी, ये हाँ, हाल हो गया। मैंने पैटियो फर्नीचर बाहर रख दिया था। हाँ जी, आपने कुछ ज्यादा ही जल्दबाजी कर दी। शुक्र है नेहा तू प्लांट्स नहीं ले आई। नहीं नहीं, हम नहीं लाते हैं, ये लॉन्ग वीकेंड से पता लग गया? पहले। हाँ, मम्मी सोचो हमने ढकना पड़ता, इतना हम बेचारों की टेक केयर करनी पड़ती। 3 दिन का स्नो स्टॉर्म है। आज मंगल बुध एंड वीर का। शवल भी संभाल दी है? शवल भी संभाल दी हाँ, शवल भी संभाला है, मैं ते पीछे रखा है शवल भी। एक अद्धा भी नहीं प्याज चेयर कर लिया, हाँ। शवल संभालते हाँ। ढकते बैठा नहीं ढकते बहने 2 दिन धूप पे। अच्छा हाँ। चलो जी। वीडियो आगे बढ़ाने से पहले आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बतानी है। वो ये है कि किसी ने पीछे मैसेज किया और पूछा कि हम आईपीएल कैसे देख रहे हैं। आपको तो पता है इंडिया में आईपीएल चल रहा है। पहले ना हॉटस्टार पे आया था, अब आजकल आ नहीं रहा। तो बेस्ट तरीका आईपीएल देखने का क्या है, किसी ने मैसेज करके पूछा, तो हमने ना ये डिस्कवर करा कि आईपीएल इंडिया में जियो सिनेमा पे फ्री में आ रहा है। सो अब क्या करें, अपनी लोकेशन इंडिया की कर लो और आईपीएल फ्री में देख लो। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, वीपीएन सर्विस लेनी पड़ेगी। तो सर्फशार्क वीपीएन को यूज करके अपनी लोकेशन कनाडा ना करके इंडिया कर लो और फ्री में आईपीएल के मजे लो। जियो सिनेमा की वेबसाइट पे जाओ और आराम से देखो। सर्फशार्क नहीं जानते तो लीडिंग वीपीएन सर्विस प्रोवाइडर है। यू कैन एक्सेस ओवर 3000 सर्वर्स 100+ कंट्रीज के, एंड यू कैन वाइडन योर स्ट्रीमिंग ऑप्शंस। स्पोर्ट्स इवेंट्स वॉच कर लो, टिकट्स बुक करो चीपर में। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, सेफ्टी सबसे इंपॉर्टेंट है आजकल के टाइम में, इंटरनेट सिक्योरिटी। सो वेन एवर यू आर कनेक्टेड टू अ पब्लिक वाईफाई, you are at risk. So to avoid that, what you can do is turn the VPN on. VPN will encrypt your personal information stored on your devices and give you a peace of mind, so you can surf internet without any risk and worry. क्रिकेट मैच ना सही, आप कहीं नेटफ्लिक्स या कुछ और स्ट्रीमिंग सर्विसेज जो जियो ब्लॉक्ड है आपके एरिया में, अपनी वर्चुअल लोकेशन दूसरी कंट्री की करके वहां की भी एक्सेस कर सकते हो। सो सर्फशार्क को ट्राई करो, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स है। 83% ऑफ है, 3 महीने की फ्री सर्विस है। इट हैज नंबर ऑफ बेनिफिट्स एंड सबसे अच्छी बात पता है कि रिस्क फ्री ट्रायल है। मल्टीपल डिवाइसेस पे लॉग इन कर सकते हो सेम अकाउंट से। सो हमारी एक ही सर्विस से मन्नू भी मैच देख रहा है, पापा के भी फोन पे डाला हुआ है, मैंने अपने घर के टीवी वगैरह पे भी डाला हुआ है। सो बहुत अच्छे फीचर्स हैं। प्लस यू आर नॉट पेइंग एनी सब्सक्रिप्शन फॉर द स्ट्रीमिंग। लाइक आप सब्सक्रिप्शन सर्फस्टार की पे कर रहे हो, विच इज वेरी अफोर्डेबल, बट देन यू डोंट हैव टू टेक एनी अदर स्पोर्ट्स चैनल की सब्सक्रिप्शन नहीं लेनी पड़ेगी। सो इट विल सेव यू मनी प्लस गिव यू पीस ऑफ माइंड। सो गो चेक आउट द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, पढ़िए इस बारे में, अच्छा लगे तो एनरोल करें, साइन अप करें एंड इसका लाभ उठाएं। थैंक यू सो मच। मॉर्निंग हो गई है, स्नो इज कंटिन्यूइंग और आज गारवेज भी जाना है। अक्सर ऐसा होता है कि वेडनेसडे वाले दिन कांड होता है। अब हमें डर लगता है कि जब गारवेज चला जाएगा ना तो इसने उड़ जाना है, क्योंकि हवा बड़ी तेज चल रही है। बट नेहा का वर्क फ्रॉम होम है, सो शी विल बी एबल टू पिक इट अप। गुड मॉर्निंग जी, सेम वीडियो नेक्स्ट मॉर्निंग। अभी भी स्नो चालू है, आज चलती रहेगी आज का दिन भी पूरा, बट वेट स्नो है। इस स्नो में थोड़ा सा ड्राइविंग मुश्किल होती है। चले जी, मिलेंगे आपको। अभी तो थोड़ा वॉक भी करना होता है पार्किंग लॉट में लगाने के बाद, क्योंकि नेहा ने तो साथ छोड़ दिया। बट वही है, कहे कबीर कोई संग ना साथ, जलथल राखन है रघुनाथ। रघुनाथ ते है वाहिगुरु सतनाम श्री वाहिगुरु। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग सब? वेलकम टू अनदर वीडियो। आई डोंट नो अगर जस्ट ने वीडियो बनाई है नहीं बनाई। थैंक यू सो मच फॉर watching our video, coming on this channel, spending your time with us. हम लोग अपना बस सुबह सुबह का टाइम है, इट्स अ वीक डे एंड मैं जा रही हूँ आर्या को छोड़ने। देख लो फिर से मोटी वाली जैकेटें आ गई हैं। तो भाइयों बहनों, आपको दिखाना चाहता हूँ मैं, सामने ये देखो क्या है। ये जो लोग खड़े हैं और ये जो सर्कल में घूम रहे हैं, हाथ में इनके बोर्ड है, ये एक्चुअली फेडरल गवर्नमेंट की स्ट्राइक है।
तो आपको शायद पता होगा, अगर आप कनाडा की न्यूज फॉलो कर रहे हो, 155,000 पब्लिक एम्प्लॉइज, फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज आर ऑन स्ट्राइक इफेक्टिव टुडे। सो ये यहाँ पे ना CRA की बिल्डिंग है, जहाँ पे आपने, मैंने दिखा रहा था आपको, जितना भी दिखा है उसमें सो यूनियन ने बोला कि आज से स्ट्राइक है, बिकॉज यूनियन हर साल अपनी एम्प्लॉयमेंट टर्म्स नेगोशिएट करती है एम्प्लॉयर से, एंड यूनियन गेट्स यू अ बेटर डील। अगर आप एम्प्लॉय हो, इट्स योर ड्रीम टू वर्क विद अ कंपनी दैट हैज अ यूनियन। तो यूनियन का फायदा ये होता है कि यूनियन आपके साथ, यूनियन आपको अच्छे बेनिफिट्स दिलवाती है, आपको अच्छी पे दिलवाती है, बेटर वर्किंग कंडीशंस दिलवाती है। सो हमारी भी यूनियन जॉब है, नेहा की भी यूनियन जॉब है। यूनियनाइज जॉब के ये फायदे होते हैं। सिर्फ इमरजेंसी जो सर्विसेज है वही चलेंगी। जैसे CRA में 35,000 से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ स्ट्राइक पे चले जाने का मतलब है कि जो लोगों के जो टैक्स रिटर्न्स फाइल करी हैं लोगों ने, उनके जो रिफंड्स हैं वो इशू नहीं होंगे टाइम से। सो वो प्रॉब्लम्स आएंगी। इमिग्रेशन सबसे बड़ा इम्पैक्ट होगा इमिग्रेशन पे। सो देखते हैं क्या होगा। वेदर इतना खराब है, अभी आर्या को छोड़ा है, इतने छोटे छोटे बच्चे होते हैं एंड यू नो जो बिफोर प्रोग्राम में होते हैं, तो यू कैन सी देम यू नो कमिंग बाहर से पूरा स्नो पैंट जैकेट स्नो सूट पहन के। आगे देखो कैसे गाड़ी चला रहे हैं। ये जो ट्रक है ना, ये इतनी तेज भगा के लेके गया है, ये ना सैंड गिरा रहा है रास्ते में, सो इट डजंट गेट स्लिपरी, बट दे शुडंट बी ड्राइविंग सो फास्ट। रोड्स का हालत देख लो, मैं क्लीन करती हूँ शीशा एंड देखो हालत फिर से वैसी हो गई है। कहीं आप स्नो को भूल ना जाओ, तो उन्होंने सोचा कि आपको थोड़ा सा फील देते हैं स्नो की। बट देखो बसेस भी आ रही हैं, लाइफ स्टिल गोज ऑन। एवरीबडी वाज लाइक कि इतनी नहीं पड़ेगी, कि मतलब ऐसी हो जाएगी सिचुएशन, थोड़ी बहुत ही पड़ेगी अगर पड़ेगी, बिकॉज अप्रैल स्नो स्टॉर्म्स आर वेरी फेमस इन सस्कैचुअन। इतनी ज्यादा पड़ेगी ये नहीं पता। People are waiting. You can't cross the bus. No, no, no. You are not supposed to cross the bus. कितना बुरा हुआ पड़ा है ये देखो। I just hope ये खत्म हो जाए यार, जल्दी ना मेल्ट हो जाए। तो जी दोपहर का टाइम हो गया है एंड मैं आर्या के लिए ना स्कूल के लिए हॉट लंच बना रही हूँ आज। यूजुअली तो हम सुबह ही आर्या को दे देते हैं, लेकिन देर आर सम डेज जब ये बोलती है यू नो मुझे आज हॉट लंच दे दो, आप घर पे हो, तो मैंने कहा चलो आज मैं बना लेती हूँ। वर्क फ्रॉम होम है ही, तो अब लंच टाइम होने वाला है, तो जाके इसको दे आऊँगी। पास्ता उबल रहा है यहाँ पे एंड उसके बाद फटाफट पास्ता बनाऊँगी एंड आर्या को देने चली जाऊँगी। सो आई गेस द वेदर मैन इज़ वेरी कन्फ्यूज्ड। वो सोच रहा है विंटर है, लेकिन विंटर जा चुका है, लेकिन फिर से ये आ गया है थोड़ी देर के लिए। ये देखो जो सड़कों का हाल है ना, वो थोड़ा सा स्लशी गंदी मडली पडली हो गया है एंड फालतू की ये स्नो आ गई है हमारे घर के पास भी, विच इज़ नॉट गुड। सारा हमारा फ्रंट यार्ड वॉज ऑलमोस्ट गेटिंग क्लीन्ड एंड देन द मदर नेचर हैड डिफरेंट प्लान्स। आर्या के स्कूल आ गई हूँ, वेट कर रही हूँ, अभी बेल बजेगी लंच की, तो ये बाहर अपना लंच ले जाएगी। बहुत ज़्यादा हवा चल रही है, लाइक आज ना विंड स्पीड इज़ लाइक 60 किलोमीटर के हिसाब से विंड चल रही है, इतनी तेज़ है, सब कुछ ऐसे उड़ रहा है, सब कुछ है लाइक ट्रीज आर लाइक यू नो शेकिंग बिग टाइम। देखो who's here, Lado is here. How was your day? Good. क्या किया स्कूल में आज? Lots of fun. I got picked up late from Mama because I had plant club. Eventually you will do the plant thing, right? Yeah, Right now आप craft कर रहे हो। मैं आपको बताऊं, और मेरी टीचर बोल रही थी कि this is how I got greeted in the morning. कि not this, but like this is how I got greeted in the morning with my children. They said, "Why is it snowing outside?" Same with the grade 4 teacher. Everybody had this question this morning. Anyways, I hope it gets better. आप अपना स्नैक्स खाओ। स्नैक्स में आर्या के है पॉमी
जो अनार है आर्या का फेवरेट, और आर्या कह रही है मोनाको खाना है, मोनाको खाने का मन कर रहा है, तो मैंने कहा खा लो छोटा मोटा सा स्नैक्स। खा ली, गुड जॉब चोना बच्चू। डैडा आने वाले होंगे। कल इस वक्त तूफान शुरू हुआ था, तूफान अभी भी जारी है। कल शुरू हुआ था, आज शाम को घर आ गए हैं और देखो यहाँ तक स्नो थी सुबह जो मेल्ट हो गई है, अब वहाँ पड़ी हुई है साइड पे। तो तूफान अभी भी जो है ना बरकरार है। दूसरी शाम ख़त्म हुई है, कल शाम शुरू हुआ था, आज शाम हो गई है। मैं ऑफिस से आया हूँ, कल भी इसी टाइम शुरू करी थी वीडियो। 2 दिन हो गए हैं तूफान को, और अभी तूफान कल भी पूरा दिन आना है, फ्राइडे को ख़त्म होना है। और रोटी आ गई है, चिली पनीर है, मोट दाल है। हाँ, मोट दाल बड़ी स्वाद लगती है मेरे को। एक्चुअली दालें मेरे को सारी स्वाद लगती हैं। चलो जी हम रोटी खाते हैं, हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सारा कुछ जरूर करना। और मैंने आपको एक बात बतानी बड़ी इंपॉर्टेंट भूल गया, मैंने सुबह बताया था कैसे पब्लिक सर्विस एम्प्लॉइज आर ऑन स्ट्राइक। स्ट्राइक हो गई ना वो, लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट टर्म है जो ये बोलते हैं, उसको बोलते हैं पिकेट लाइन। सो ऑल द एम्प्लॉइज हु आर ऑन स्ट्राइक ना, वो क्या करते हैं, दे मेक अ लाइन and they continue to walk like in a circle within that line, जैसे चक्रव्यूह नहीं होता, चक्रव्यूह की तरह ऐसे घूमते रहते हैं लाइन में। एक लाइन जाती है, दूसरी लाइन आती है, हाँ ऐसे स्ट्राइक बोल बोल के, एंड दैट लाइन इज कॉल्ड अ पिकेट लाइन, PICKET, पिकेट लाइन। सो कहते हैं कि whoever जो कि स्ट्राइक में नहीं होता ना, यू आर नॉट सपोज टू क्रॉस द पिकेट लाइन, दैट्स व्हाई दे कॉल इट अ पिकेट लाइन। सो ये स्ट्राइक से रिलेटेड एक वर्ड होता है, मैंने कहा आपसे शेयर करें। यूनियन के पॉइंट ऑफ व्यू से इस वर्ड का बड़ा मीनिंग है, तो मैंने कहा आपसे शेयर करना चाहिए। रविंदर सिंह जी का ना पीछे एक्सीडेंट हुआ है, तो मेरे को बड़े सारे मैसेज आए हैं, मैंने सोशल मीडिया पे भी देखा। तो मतलब राबदा बड़ा शुक्र है कि कहते हैं उनका भी वीडियो अपना भी आया फिर कि गुरु रामदास जी ने किमें उनकी गाड़ी का बड़ा तगड़ा नुकसान हुआ है, मैंने फोटो देखी। हाँ तो मतलब जिन्होंने बताया उसके लिए भी थैंक यू। बट मैंने उनका जो है ना, मैंने वीडियो देखा, उसमें उन्होंने बोला कि उनको कहते हैं कि इतना मतलब खतरनाक एक्सीडेंट हुआ है, फिर भी रब ने ना मतलब कैसे बचा लिया। एंड बड़ा शुक्र है। धन गुरु रामदास कह रहे थे वो वीडियो में, ते कहते हैं कि मैं मेरे को सिर्फ हाथ पे थोड़ा सा फ्रैक्चर हुआ है। सो थैंक यू सो मच लोगों ने जो इन्होंने हमारे को भी बताया। एंड रब दा बड़ा शुक्र है जी कि बचाव हो गया उनका। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। जी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना। एंड थैंक यू फॉर एवरीथिंग, थैंक्स फॉर ऑल योर लव एंड सपोर्ट। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय गाइस, सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग। BYE